हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल मुस्कान ब्यूटी टिप्स एंड होम। फ्रेंड्स, आज मैं बताने वाली हूँ कि सर्दियों में हर किसी की प्रॉब्लम होती है खांसी और गले में खराश और खिचखिच। और फ्रेंड्स, सर्दी जुकाम से बहुत सारी परेशानी हो जाती है, तो उसके लिए मैं काढ़ा बनाने वाली हूँ। और जिसके लिए मैंने यहाँ पे काली वाली तुलसी लिए हैं और इसको मैंने अच्छे से धो दिया है। आप देख सकते हैं, अच्छे से धो दिया। और यहाँ मैंने लिया है अदरक और मैंने लिया है यहाँ पे 20 लौंग, आधा चम्मच मैंने इस वाले चम्मच से काली मिर्च ली है। और शहद हम इसमें ऐड करेंगे 1.5 चम्मच। और पानी में 2 कप पानी डाल दूंगी मैं इस वाले कप से। तो 2 कप पानी डाल दिया मैंने और इसमें डाल दूंगी मैं ये सारी तुलसी। और अदरक को मैं कूट लूँगी और साथ ही लौंग और काली मिर्च को भी कूट लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने ये काली मिर्च क्रश कर लिया है। देखो, ज़्यादा बारीक से नहीं किया है, थोड़ा दरदरा रखा है। और लौंग भी और अदरक भी कूट लिया है। और सारी चीज़ें मैं इसमें डाल दूँगी। अदरक भी डाल देती हूँ। शहद मैं अभी नहीं डालूँगी। ये मैंने चढ़ा दिया है और इसको मैं तब तक खौलाऊंगी जब तक कि ये, इस कप से मैंने दो कप पानी डाला है ना, तो ये 1 कप खौल के हो जाए, इतना मेरे को पकाना है इसको। और शहद मैं भी नहीं डालूंगी। कई बार ऐसा होता है कि जुखाम और खांसी की वजह से हमारा सर दर्द भी बहुत तेज़ हो जाता है और कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। तो सर दर्द के लिए भी ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा काढ़ा। तो अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपका जुखाम, खांसी और गले में खिचखिच, बहुत सारी प्रॉब्लम का ये सॉल्यूशन है काढ़ा। तो ज़रूर बना के पीजिएगा आप। तो इसको हम खौला लेते हैं अच्छे से। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे कम से कम 15 मिनट पकाया है और इसमें मैं डाल दूंगी शहद। इस वाले चम्मच से मैं 1.5 चम्मच डालूंगी। ये अच्छे से पक चुका है और मैं इसे कप में एक निकाल लेती हूँ। गैस को कर दूंगी ऑफ। फ्रेंड्स, इसे गरम गरम ही पीना है।
तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये काढ़े की रेसिपी पसंद आई हो। फ्रेंड्स पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बिल्कुल फ्री है। और एक छोटा सा बेल आएगा, उसे भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू।